फरमाया एक औरत को हुक्म होगा जहन्नम का तो वो अर्ज करेगी मालिक मेरे बाप को बुलाया जाए। बाप को बुलाया जाएगा, या अल्लाह ये मेरा बाप है, मैं इसकी बेटी, मेरी तरबियत का जौहर इसके हाथ में था, आज जिन बदकारियों और गुनाहों के सबब जहन्नम में जा रही हूं उसका जिम्मेदार ये है। वो बाप जिसने अपनी बेटी को सब कुछ दिया, अपनी औलाद की तालीम के लिए अपने प्लाट बेच दिए, जायदादें फरोख्त कर दी, नहीं दिया तो दीन नहीं दिया।